नहीं जी दोस्तों, ये दूसरी है। ये आ जाइए, मौज पर ही है। आई डोंट नो अब नीवी वाली है या ऊंची वाली है। नंबर इसको पड़ा हुआ है। कड़ी हो गई है पीछे, मेरी कबूतरियों के बीच में फिरी जा रही है। ये है जी, ये करीब आ रही है। और ये है जी एग्जैक्ट। तो भाई जिस भाई की हो वो नंबर कड़ी की बता के, निशानी बता के अपनी ले ले। बड़ी अच्छी कबूतरी है ये भी आज। ये है।